आज चटोरी चांदनी 24 घंटे के लिए सिर्फ रेड कलर की चीजें खाने वाली है। लेकिन मुझे रेड कलर में क्या क्या खाने को मिलेगा, चलो देखते हैं। सबसे पहले हमने रेड शिकंजी पी, जो पीने में काफी ज्यादा अच्छी लग रही थी। उसके बाद हमने रेड कलर का बिस्किट खाए, जिसकी जेम्स निकाल के खा ली, बाकी सब फेंक दिया। उसके बाद हमने रेड कलर के कुरकुरे मोमोज खाए। ये तो इतने ज्यादा तीखे तीखे थे और चटनी तो बहुत ही ज्यादा स्पाइसी थी। अब इतना तीखापन खाने के बाद कुछ मीठा मीठा तो बनता है ना। हमने रेड कलर की फिर पेस्ट्री ऑर्डर कर दी, इसे खा लिया। अब जल्दी से चटोरी चांदनी को सब्सक्राइब करके नेक्स्ट फूड चैलेंज कमेंट कर दीजिए।